Олег. Мой вопрос. Есть ли в буддизме разделение типов сознания, 16 типов разума и свой путь пробуждения для каждого типа или путь просветления для всех один? Шестнадцать или 18 типов сознания? 16. В буддизме говорится о 16 типах сознания? А откуда у вас вот эта информация как бы о 16? Я знаю об этом из психологии. Откуда? Психология, Али. Конечно, психологист из Сарвала. Дело семьи Тарик Миндао Джуду Йоса. Эне семьи Тарик Миндао Джуду Ла, та сосу Миндао Лам Ян Йоржи Йоса. Та Лам Ганшинди, Челе Миндао Йори. Пенанда Гамба, Дзе Нала Симчу Казина Шивиши Гуйнага Чи Йори. Гамба Кунду Нала Симчу Гавчу Гажи Йори. And Shayan and Sanga Shunzun, a lot of Sam Tarag and Namshamogosun Yari. Did you call Semgi, Shingabun Nesuki, Koran Shing Nadan Shremado, the Lam Drago Kishmari Santa, and the Sinjung of Jungajin Alola, Newmont to the Teddy, Dinan Yari, Sanyan Chu, Yunyan Yishu, Satin Yari. Santa Lam Dryadi. Gauchuk Jisuita, but the Didi Nalone, and that Kopke, John Dartan, ya, Kone Kondotia. Did it go? Other near the Moshiba Tropuchi, American Century, Paul Ekman, sir, Paul Ekman. Kongi, me, Dongi, begin them you turn down the tone, the emotion, Mendaji. 다시 주루임이요. 공기 지금 사번 이때 무슨 내면도 간다 공기들 지기 초중 차이어리. 지난 당한 조한다 지금 다시 조심 다 다시 주 다게 다시 겪으면서 다 심중 노중아 지금 다 책임 말해 간다 심중 뭔고 된데 여하래. 사도주 자디 아더 생리고 타네 양식 그게 심주셔니 미 맨한다 볼 익맹기 동근님 주고 타네 이모션 맨다지기 주루시 공 시합은 나시 되게 용구를 삼기 가다 삼컴 리버리 about psychology science of mind so we can further develop through research Like that. Next Добрый день, Ваше Святейшество. Я бы хотел задать следующий вопрос. Next question, yes. Когда умирает близкий человек, например, родители, какую мантру следует читать, если рядом нет ламы или ваджарного наставника? Спасибо. Ваше святейшество, что главное нужно сказать умирающему близкому человеку и какую мантру нужно читать, если рядом нет ламы или ваджарного наставника? Спасибо. And the Chikami Simjela, Pa Molam Tau Kariton Gudusa, Yamina Kuran Labjata Kandakan Chegu Gudusa, this one of Chesa. That's also Sanjum Dendegi, any Dunny Dag Sesungua. Pena Kio Chimati, Gene Kandijan Rodamaru Sadi. There is no Russian translation, we can't hear it. We are sorry.
Почему-то нет русского перевода на русском канале. Мы не слышим ничего. Пожалуйста, проверьте техники. Русский канал не слышно. Проверьте, сейчас звук пошел, да? The equipment, test equipment. Okay. आप काम कर रहे हैं सभी लोग, तो जो पहले बोला फिर साथ में उसकी पुनरावृत्ति करूँगा। जैसे भारतीय प्राचीन समय में अगर देखा जाए वो या ग्रंथों में देखा जाए तो उसमें मनोविज्ञान के बारे में विस्तार से वर्णन किया गया है। और प्राचीन भारतीय परंपरा में अगर देखा जाए तो विवशना और समत हत्या, चाहे वो बौद्ध धर्म की बात हो, चाहे वो हिंदू धर्म की बात हो, किसी भी धर्म की बात हो, समान रूप से देखने को मिलती है। उनमें प्रगतिशील उसमें समत और विवशना की बातें समान रूप से देखने को मिलती हैं, और मनोविज्ञान के बातें जहाँ की जाएँ, बौद्ध विज्ञान की बातें की जाएँ तो उनमें देखने को मिलते हैं। और अभिधर्म के अनुसार जो चित्त है, चित्त या चैतसिक की जो भाग है उनको अलग अलग किया गया है, और उसके अतिरिक्त उसमें ज़्यादातर छः प्रकार के चित्तों की बात की जाती है, और उसके अतिरिक्त जो हमारे चैतसिक हैं 51 प्रकार के चैतसिकों में बात की जाती है, और तंत्र के साथ में अगर तंत्र के अनुसार किया जाए तो चित्त को और सूक्ष्म रूप से बांट करके अंतर किया गया और उसमें और ज़्यादा विभेद किए गए हैं। और साइंटिस्ट अनुसार या बौद्ध या फिर विज्ञान के अनुसार देखे जाए तो पॉल एकमैन जो वैज्ञानिक हैं उन्होंने लोगों के चेहरे को देख करके कि उनके ऊपर जो हाव भाव है उनको देख करके उनकी जो भावनाएं उत्पन्न होती हैं, अलग अलग प्रकार की भावनाएं हैं, तो 16 प्रकार की भावना के रूप में उन्होंने विभेद किया है। उन्होंने इस प्रकार की खोज की है, इसलिए हम लोगों को जो मनोविज्ञान है, बौद्ध मनोविज्ञान, उसके बारे में जानना चाहिए। ये कोई धर्म की बात नहीं है, कोई धर्म की या विशेष की बात न होकर के ये आज के युग में वैज्ञानिक लोग भी उसका परीक्षण करते हैं। और उसी प्रकार से जैसे चिकित्सा विज्ञान के वैज्ञानिक लोग भी वो लोग भी इसमें ध्यान दे रहे हैं, रुचि दे रहे हैं, तो इसलिए ये क्रमशः है या लगातार उसको परीक्षण करना चाहिए और परीक्षण करने की कोशिश करनी चाहिए, ये महत्वपूर्ण है। जब हम जीवित होते हैं तो उस समय ध्यान देने की कोशिश करनी चाहिए, दूसरे लोगों को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए, दूसरों को मदद करनी चाहिए। अगर दूसरों को हित न कर सकें तो परहित नहीं करने चाहिए, दूसरे को हानि नहीं पहुंचाना चाहिए। और जब मृत्यु नज़दीक आ जाए तो अगर उस समय कोई धार्मिक व्यक्ति नहीं मिलता है उस समय भी अपने मन को बड़ा विशाल बनाने की कोशिश करनी चाहिए। अगर किसी को नुकसान पहुंचाते रहे हों, किसी को हत्या करते रहे हों और मरते समय सोचें कि किसी के आशीर्वाद से किसी विधि से हमको फायदा हो जाए तो ये संभव नहीं है। अगर पाप कर्म करते हैं तो फोबा का जो परंपरा होती है तो उससे भी कुछ लाभ हो नहीं सकता है। तो एक आध दो की ऐसा संभावना है कि उसको फ़ायदा हो, लेकिन ज़्यादातर अगर देखा जाए तो उससे कुछ फ़ायदा नहीं हो सकता है। तो अगर फोबा से इतना फ़ायदा होता तो भगवान बुद्ध को 84,000 धर्म स्कंद बोलने की ज़रूरत नहीं थी, तो वही दूसरों में कर सकते थे, लेकिन उन्होंने किया। इसलिए सबसे महत्वपूर्ण बात है
कि जब भी हम बीमार हों या फिर परेशानी में हों तो समय प्रयास करना चाहिए कि हमारे चित्त में हमारे मन में ज़्यादातर पुण्य कर्म किस पर उत्पन्न हो सके ये प्रयास करना चाहिए। और उस समय अगर मृत्यु हो रही हो तो उस समय बहुत ज़्यादा आसक्ति या किसी के प्रति घृणा द्वेष इत्यादि चीज़ें उत्पन्न नहीं करनी चाहिए। अगर हो सके तो पुण्य का कर्म करें, अगर संभव न हो सके तो अपने चित्त को एक प्रकार से बिना पुण्य या कुशल कर्म न पढ़ के या न्यूट्रल रूप में छोड़ देने की कोशिश करनी चाहिए। और फिर जब मृत्यु होते उस समय भगवान बुद्ध का नाम लेकर के भगवान बुद्ध का नाम लेना चाहिए, पूजा करनी चाहिए। अगला प्रश्न। Иногда, например, защищаясь от грабителей, приходится применить силу. Иногда, видя несправедливость творящуюся рядом, тоже хочется применить силу. Но иногда люди, прикрываясь идеями справедливости, например, начинают войну. Может ли буддист принимать деятельное участие в восстановлении справедливости и каким образом понять, когда это можно сделать, а когда нет? Your Holiness, sometimes the parents have to be जब कोई दुश्मन हम पर अटैक करता है, एहतियात करता है, तो उस समय हमें प्रतिकार करने की आवश्यकता होती है, हथियार उठाने पड़ते हैं या न्याय पाने के लिए हमें ये प्रयास करने पड़ते हैं। तो फिर जब अत्याचार हो रहा है तो उस समय हमें किस प्रकार से प्रयास करने चाहिए, बिना हथियार उठा करके बिना हत्या किए किस प्रकार से उसका प्रतिकार करें, उसका मार्ग क्या, तरीका क्या है? कल मैंने इसके बारे में कहा। तो ऐसी बात नहीं है कि कोई आपका जो धैर्य करने का अभ्यास करने का मतलब ये नहीं है कि आपके प्रति कोई नुकसान पहुंचा उसको आप कुछ ना करें, इसके मतलब ये नहीं है। जो क्षमा का बात है वो है कि किसी जो भी व्यक्ति है जो बुरे कर्म कर रहा है, जो गलत काम कर रहा है, उसके प्रति घृणा उत्पन्न न करें, क्रोध उत्पन्न न करें, इसे हम धैर्य का अभ्यास कह सकते हैं। अगर हम उसका प्रतिकार करें, उसको नुकसान पहुंचाएंगे तो उसको फायदा नुकसान होगा। जो बुरे कर्म करता है उसके प्रति, उस व्यक्ति के प्रति प्यार से प्रेम से उसके बुरे कर्म उसको रोकने के लिए समझाने की कोशिश करनी चाहिए, प्रयास करना चाहिए। और बुरे कर्म या फिर बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा कठोरता से या फिर गुस्सा से या घमंड से इत्यादि प्रकार से उसका दमन करने की कोशिश करें तो ये ठीक बात नहीं है। तो कभी कभी जैसे कि गुस्सा होते हैं तो गुस्सा होते समय भी कभी करुणा के साथ गुस्सा हुआ जा सकता है। तो इसलिए अगर आप मनोविज्ञान को अच्छी तरह से समझ सकते हैं तो उस समय जब आप किसी के पास जब गुस्सा उत्पन्न करें तो उस समय करुणा को किस प्रकार से साथ ला सकते हैं। अगर करुणा के साथ में समझाने के लिए किसी को गुस्सा इत्यादि करते हैं तो आप तो उसकी ज़रूरत होती है। जैसे कि आपने जो हमारे आसपास में भगवान बुद्ध के आसपास जितने जो इष्ट देव होते हैं उनके चेहरे बड़े क्रोधित रूप से होते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं वो क्रोधित हैं, उनका एक रूप है, वो केवल एक उसको इंगित करते हैं कि इस प्रकार से दूसरे को जो बुराई उसको दमन किया जा सकता है। तो जो उनका कर्म है, जो कर्म है उसका रोकना चाहिए, जो कर्म के विरुद्ध हमें विरोध करना चाहिए, और जो व्यक्ति है उसके प्रति हमें प्यार दिखाना चाहिए, करुणा दिखाना चाहिए। जब हम लोग बोधचित्त का प्रण लेते हैं तो सब ऐसा माना जाता है कि सभी लोगों के लिए एक लिए हमें कह रशियन में बोलिए तो कोई रशियन तो नहीं आता मुझे, मैं तो जर्मनी की हूँ। Is it possible at all that at one point of time every sentient being gets enlightenment? ऐसा कभी संभव हो सकता है कि एक समय आ जाए सभी के सभी सत्य बुद्ध बन जाएं? अगर सब बुद्ध बन जाएंगे
तो फिर अगर ये चित्त आगे नहीं जाएगा तो कैसे संभव हो सकता है? तो ये इसके बारे में बोलने की जरूरत नहीं है, इसको सिद्ध भी नहीं किया जा सकता है। अगर स्वयं के रूप में देखा जाए, व्यक्तिगत रूप से देखा जाए, तो व्यक्तिगत रूप से तो संसार का अंत हो सकता है या दुख का अंत हो सकता है। अगर अगर सभी के तरफ से देखोगे तो कुछ ग्रंथ ऐसा कहते हैं कि कभी अंत नहीं होता है, तो जो दुनिया है वो हमेशा ऐसी रहती है, ये जो भवचक्र है या दुनिया है हमेशा के लिए रहती है। और प्रश्न उठता है कि अगर सभी लोग बुद्ध बन जाएं, तो हालांकि यह असंभव है, लेकिन अगर सभी बुद्ध एक साथ बन जाएं तो बहुत अच्छी बात है, इसमें कोई वो बुरी बात नहीं है। सभी लोग साथ में अगर बुद्ध बन जाएं, सभी एक साथ बुद्ध बन जाएं। समय के इसमें एक शब्द आता है, समय को अगर जोड़ दिया जाए तो समय को नहीं जोड़ा जाता, समय कि इस समय ऐसा हो जाए तो ऐसा संभव नहीं है, क्योंकि समय को जोड़कर देखेंगे तो ऐसा नहीं हो सकता है। आपका आपने प्रश्न किया, बहुत अच्छी बात। मेरा प्रश्न है, बहुत सारे लोग और किताबें ऐसा कहते हैं कि खुश रहिए, अपने जीवन को खुश रखिए, अपने आप को मत रोकिए और जैसा आप चाहते हैं वैसे करिए, लेकिन तो लोग कहते हैं अपने आप को कभी मत छोड़िए, तो अपने आप को न छोड़ने का क्या मतलब है? बोधचित्त का जहाँ तक बात कही जाए तो इसका अर्थ होता है कि अपने हित के लिए भी बुद्धत्व को प्राप्त किया जाए, बोधचित्त को प्राप्त किया जाए, और दूसरों के हित के लिए बोधचित्त को उत्पन्न करना चाहिए। तो इसका अर्थ यही होता है कि अपने हित के लिए सबसे अच्छी प्रयास, अगर अपने हित का अगर अपने हित को चाहते हो तो सबसे अच्छा प्रयास है कि बोध चित्त को उत्पन्न करना चाहिए। अगर बोध चित्त उत्पन्न हमारे अंदर है तो दूसरों का हित तो स्वयं दूसरों का हित भी हो जाएगा। तो इस प्रकार से अगर सोचें तो काफ़ी लाभ हो सकता है। तो अपने स्वयं और पर के दोनों हित के लिए सबसे अच्छी जो प्रयास है या उपाय है वो बोध चित्त है, और बुद्धत्व को प्राप्त करने के लिए तो उसका अर्थ होता है कि दोनों चीज़ों को पार होना चाहिए, स्वयं का हित पार हो, दूसरों का हित भी सिद्ध हो। तो दूसरों दोनों का दोनों प्रकार से जब तक हम सिद्ध नहीं होंगे तब तक बुद्धत्व को प्राप्त नहीं कर सकते हैं। अगर अपने आप को जो मैं की भावना उसको कम करना चाहिए, अगर अपने आप की स्वयं की भावना को कम करेंगे तो दूसरे के बारे में सोच सकते हैं। अगर स्वार्थ की भावना बहुत दिन तक या लंबे समय तक रखेंगे तो अपने आप को नुकसान होगा, अपने आप को परेशानी होगी। अगर बुरे कर्म करोगे या बेवकूफ़ी वाले काम करोगे तो स्वयं को नुकसान होता है, कोई फ़ायदा नहीं हो सकते हैं।
तो केवल अपने आप को स्वार्थ की भावना को अगर पकड़े रहेंगे तो ठीक नहीं है। तो इसलिए जो मैं की भावना है इसको छोड़ने की कोशिश करनी चाहिए, वो तभी संभव है जब दूसरे के बारे में हम सोचेंगे। अगर दूसरों के बारे में हम सोचेंगे तो अपने आप को ज़्यादा लाभ होगा। मैं हमेशा ऐसा कहता हूँ कि अगर बेवकूफ़ी बन वाले काम करोगे और तो उससे अपने आप को कोई फ़ायदा नहीं हो सकता है, इसलिए दूसरों लोगों के लिए हित की बात सोचोगे तो अपने आप फ़ायदा होगा। जैसे कि बोधसत्व लोग भी दूसरों के हित के बारे में सोचते हैं तब अपने को फ़ायदा होते हैं। तो जो शब्द है, केवल जो अक्षर है, उसके बारे में सोचना नहीं चाहिए कि ये तो संभव है, ऐसा हो नहीं सकता। तो इसका मतलब ये तभी बात होती है जब आप अच्छी तरह से इसके अर्थ को नहीं समझते हैं। То как мы можем исправить эту ситуацию, когда они уже стали взрослыми, а мы еще пока живы, можем ли это जब बच्चों को स्वयं से जब छोटे हों उस समय अगर प्रेम न दे सकें तो जब बड़े हो जाएं तो कैसे कर सकते हैं, उसमें कैसे प्रेम दे सकते हैं। तो हम लोगों के बच्चे जो होते हैं लेकिन उनको इतना प्रेम नहीं दे पाते हैं, तो उनको उन बच्चों में किस प्रकार से हम प्रेम दें? क्योंकि अभी के समय में देखा जाए तो ज़्यादातर लोग व्यस्त आते रहते हैं तो उनको ज़्यादा प्रेम नहीं कर पाते हैं, तो किस प्रकार से प्रेम देना चाहिए? अगर बच्चों को ज़्यादा प्रेम नहीं देंगे तो कोई कार्ड हो सके, अगर प्यार न दे सकें और बच्चे जब बड़े हो जाएं और हम लोग भी वहाँ हैं तो क्या कोई संभावना है कि हम अपने आप जो हमने गलती की है उन गलतियों को ठीक कर सकें और अपने बच्चों के लिए कुछ कर सकें? ऐसा संभव है? तो मेरे पास ऐसा कोई अनुभव नहीं है, मैं तो मोंक हूँ ना तो मेरे बच्चे हैं, तो इसके बारे में मुझे ज़्यादा जानकारी नहीं है। आपको ज़्यादा जानकारी इसके बारे में, तो इस समस्या का कैसा समाधान करना चाहिए आप ज़्यादा जानते हैं। मेरे जो पिताजी थे काफी गुस्सेल थे, अगर मैं मान ले पिताजी बनता तो मैं भी ज्यादा अपने पिताजी की तरह हो सकता था, और मेरे बच्चे होते तो उनकी पिटाई करता। अगला प्रश्न। Он перевёл Бхатичари аватару на якутский язык, хочет передать его ये व्यक्ति जो इक्विटी से आए हैं बोधचर्य अवतार को अपनी भाषा में अनुवाद कर रहे हैं। व्हाट इज क्वेश्चन? और उन्होंने अनुवाद किया है तो परमपान जी को वो देना चाहते हैं। यकूतिया से आए हुए हैं तो उन्होंने अनुवाद किया है और परम पावन जी को भेंट करना चाहते हैं। तो बहुत बहुत अच्छी बात है, बहुत बहुत धन्यवाद। कह रहे हैं कि आप परम पावन जी उसको बुला रहे हैं, कह रहे हैं कि यहाँ आइए, फोटो के साथ में खींचिए। ओ ये नेताजी स्टाइल। Thank you.
Агла прошу. Драгоценный учитель, по просьбе верующих Бурятии, по просьбе наших бабушек и дедушек, я хочу вам преподнести дары Бурятии и картину бурятского мастера из Гобелина. Они просят вас даровать драгоценный нектар, бесконечный драгоценный нектар учений из жизни и жизни во всей Вселенной. बुरियात के बौद्धों की तरफ से अपने माता पिताजी जे दादा की तरफ से मैं एक यहाँ चित्र देना चाहती हूँ और मैं अनुरोध करती हूँ कि आप हमेशा ये धर्म है वो लेते देते रहें और दूसरों के हित के लिए आप धर्म का प्रचार करते रहें, धर्म की शिक्षा देते रहें। ये जो बहुत जो पेंटिंग है काफ़ी दुर्लभ पेंटिंग है तो वो लोग बना करके आए लाए हैं। काफी अच्छे रचना की है। В конце наших мудрых учений смогут ли представители пяти государств получить компакт-диск вашего голоса, музыку, симфонию вашей речи? He is asking in the end of the teachings, will we be able to get the compact at the disc end of the teachings, will the representatives of five states receive the disc with your precious voice? वो चाहते हैं कि जो चाहते हैं कि जो टीचिंग पूरी हो जाए उसके बाद जो डीवीडी उनको प्राप्त के मिले। वो चाहते हैं परम पावन जी के द्वारा कुछ लिखित रूप से उनको मिले। तो प्रश्न पूछ रहे हैं कि ऐसा संभव हो सकता है कि परम पावन जी का अगला जन्म बुरियात में हो, उनके देश में हो? जैसा मेरे स्वास्थ्य के अनुसार तो मैं जल्दी कोई जल्दबाजी नहीं है। अभी मेरा स्वास्थ्य ठीक है, अभी कोई जल्दबाजी नहीं है। एक बार अमेरिका की न्यूयॉर्क में वहाँ पर एक कॉन्फ्रेंस सभा हो रही थी, तो एक समय जहाँ प्रेस एक फ्रेंच जो जर्नलिस्ट था उसने मुझसे पूछा, तो उन्होंने मेरे अगले जन्म के बारे में मुझसे पूछा और मैंने चश्मे बाहर उतार दिए और उसकी तरफ से देख quite, or...
तो मैंने उनसे पूछा क्या मैं क्या और उनकी तरफ देखा क्या ये वाकई ज़रूरी है या बहुत ज़्यादा एमरजेंसी कोई है। तो मेरे चेहरे को देख करके ऐसा लगता है कि कोई जल्दबाजी है, तो उन्होंने कहा नहीं। देन फिर मैंने कहा कोई बात नहीं, कोई समस्या नहीं, अगर जल्दबाजी नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। जब कभी मैं दूसरों के या अन्य सत्वों हैं या जीवों के बारे दुख के बारे में जब मैं सोचती हूँ तो उस समय मुझे दुख होता है क्योंकि मैं उनकी मदद नहीं कर पाती हूँ। और इस प्रकार की जो मेरी सोच है या इस प्रकार की हमारी जो दुख है तो कभी कभी मुझे गुस्सा पैदा हो जाता है कि मैं उनकी मदद नहीं कर सकता हूँ कर सकती हूँ। तो इस प्रकार की हमारी जो सोच है उस सोच से कैसे हम लड़ा जाना चाहिए, कभी कभी इससे घमंड भी पैदा हो जाता है, इसको कैसे नकारा जाना चाहिए। अगर दूसरों को हित के लिए कोई अगर हमारे पास प्रयास न हो उस समय तो अच्छी बात है, बस अगर दूसरों को हित करने के लिए अगर हमारे अंदर इस प्रकार का मन उत्पन्न हो जाए तो अच्छी बात है, मन अगर उत्पन्न हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। तो इसी बार बार इस प्रकार के चित्त को मन को उत्पन्न करने की कोशिश करनी चाहिए। और दूसरों के हित के हित को मजबूत करने की वजह से ही बुद्धत्व को प्राप्त किया जा सकता है। तो इसलिए बोध चित्त को प्राप्त करने के लिए भी पर हित के लिए प्रयास करना चाहिए। अगर आप स्वयं क्रोधित होंगे गुस्सा होंगे तो फिर इसका मतलब आप में बुद्धि आपकी जो सोच है समझ है वो ठीक नहीं है। ऐसे इस प्रकार की सोच के लिए विशाल सोच होनी चाहिए ना कि संकुचित सोच। अगर दूसरों को देखोगे दूसरे दुखों को देखोगे और अगर नहीं कर पा रहे दूसरे को हित नहीं कर पाओगे, सोचोगे कि ये सारे के सारे लोग दुखी हैं तो उस समय ऐसा भी संभावना हो सकती है कि कोई आत्महत्या अपनी कर ले। तो उस समय आत्महत्या करने से कोई लाभ नहीं है कि दूसरों का हित नहीं कर पा रहे हैं तो हमें रहने की आवश्यकता नहीं है। तो प्रयास करना चाहिए कि किस प्रकार से हम दूसरों का हित कर सकें, मेहनत करनी चाहिए, कोशिश करनी चाहिए। आपके साथ यहाँ आकर के मुझे बहुत प्रसन्नता हो रही है और धर्म सुनकर के प्रसन्नता हो रही है। मैं रशियन में पूछना चाहूँ आप ज्यादातर अमेरिका में जाते हैं। अमेरिका में बौद्ध धर्म या यूनाइटेड स्टेट में बौद्ध धर्म का क्या वहाँ क्या स्कोप है और जो बुरिया में दावा सांगपो हैं तो उनके लिए कुछ शब्द कह सकते हैं? कल जैसे कि बात हुई, इस दुनिया में बहुत सारे धर्म हैं तो इस जो जितने भी धर्म हैं उनको दुनिया में रहने चाहिए और रहने से लाभ भी है। तो दुनिया में लगभग 7 अरब के आसपास जो लोग हैं तो सभी लोग तो धर्म के प्रति आस्थावान नहीं हो सकते हैं।
वो जो आस्थावान है वो सारे सारे बुद्धिस्ट हो जाएं, ऐसे भी संभावना नहीं है। अगर सारे सारे बौद्ध हो जाएं तब भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सभी लोगों को अपने अनुसार जिनको जिस हिसाब से धर्म की आवश्यकता है उस हिसाब से धर्म का पालन करना चाहिए। जैसे कि अमेरिका, यूरोप या न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया जो नॉन बुद्धिस्ट हैं जहाँ पर बौद्ध लोग पहले से नहीं हैं, तो वे लोग हमसे अनुरोध करते हैं कि बौद्ध धर्म का उपदेश दीजिए, तो मैं देता हूँ। और जो यूरोप और अमेरिका है तो वहाँ पर ज़्यादातर क्रिश्चियन धर्म और जुडिज्म है ज़्यादातर, तो आपका मूल धर्म तो ये है, तो इसलिए ये आपका मातृ धर्म है, तो इसका अभ्यास करें तो ज़्यादा अच्छा हो सकता है। अगर परिवर्तन करने की आवश्यकता नहीं, धर्म परिवर्तन करने की ज़रूरत नहीं है, मैं हमेशा उनसे ये बात कहता हूँ। मैं हमेशा एक उदाहरण देता हूँ, 1960 के आसपास आते समय जब तिब्बती लोग भारत में शरण के रूप में आए थे, तो वो लोग इस सड़क कैंप में रहे थे, शरण के रूप में रहे थे, और फिर वहाँ पर धीरे धीरे हम लोगों ने स्कूल प्रारंभ किए, विद्यालय प्रारंभ किए। तो ज़्यादातर जितने भी यहाँ पर शरण में आए हैं वो अपनी परंपरा को, अपनी परंपरा का निर्वाह कर रहे हैं। तो वहाँ पर एक परिवार में एक परिवार की महिला थी जो कि जो कि तिब्बती सरकार में काम कर रहे थे, तो उसके 2-3 बच्चे थे, छोटे छोटे बच्चे थे, तो उसके बाद काफ़ी उनको समस्या हुई। 1962 की बात है, एक बार मुझसे मिलने आए, तो माफ़ करना, उनके हस्बैंड की मृत्यु हो गई थी, उन्होंने कहा कि हमारे जो पति उनकी मृत्यु हो चुकी है, छोटे छोटे बच्चे हैं, और जो क्रिश्चियन लोग हैं वो लोग बहुत हमारी मदद किए, खाने पीने इत्यादि की हमारी मदद किए, काफ़ी हमारे लिए कृतज्ञ रहे हैं। तो उसके बाद उनके जो बच्चे हैं तो वो क्रिश्चियन स्कूल या विद्यालय में पढ़ने के लिए गए, तो इसने कहा कि जो क्रिश्चियन जो है मेरे लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और जो इस जन्म में मैं क्रिश्चियन होती हूँ और अगले जन्म में मैं बुद्धिस्ट हो जाऊँगी, इस प्रकार से उन्होंने उनसे कहा कि अभी क्रिश्चियन लोग मेरे लिए बहुत एक कृपालु हैं, इसलिए मैं क्रिश्चियन बन गई और अगले जन्म में मैं इस तरह से होऊंगा। तो इसका मतलब ये है कि कन्फ्यूजन एक प्रकार का है कि बौद्ध धर्म क्या है, किस प्रकार से उसको ठीक से समझ नहीं पाए हैं। अगर अपने अपने धर्म को ठीक तरह से करोगे पालन करोगे तो कोई कन्फ्यूजन नहीं आ सकता है। जैसे अमेरिका इत्यादि में देखा जाए तो वहाँ बौद्ध लोग हैं, जैसे कि वहाँ चाइनीज, कोरियन, वियतनामीज, कम्बोडिया इत्यादि जो बौद्ध देश हैं, तो वो लोग परम्परा से बौद्ध लोग हैं, उनकी परम्परा बौद्ध परम्परा है। और कुछ ऐसे हैं जो कि अबौद्ध लोग हैं, जो व्यक्तिगत रूप से कुछ लोग ऐसे हैं जो बौद्ध धर्म में अपनी रुचि दिखा रहे हैं, जैसे कि तिब्बती हो, मंगोलिया हो, जो कि बौद्ध दोस्त हैं। इनमें भी कुछ मुसलमान लोग हैं, क्रिश्चियन लोग हैं, तो क्योंकि सभी लोग स्वतंत्र हैं, जो धर्म चाहें वो पालन कर सकते हैं। और जैसे दावा संगबो और गेन वांगेल जो न्यू जर्सी में रहते हैं, वो तिब्बत में रहते, तब से मैं उनको जानता हूँ। वो सबसे पहले मैं 1979 में अमेरिका में गया और तब से वहाँ परिचित हूँ। वो काफ़ी अच्छे विचार के, सोच विचार वाले व्यक्ति हैं, बहुत मेहनत करते हैं, और थर्मन इत्यादि, जेफरी इत्यादि नाम के बड़े बड़े उनके शिष्य हुए हैं। तो बहुत सारे उनके शिष्य ऐसे हुए हैं जो कि अनुवादक, काफ़ी अच्छे अच्छे अनुवाद हुए अनुवादक हुए हैं, काफ़ी
लाभदायक अनुवाद हुए हैं। तो दावा संगपो को मैं ज़्यादा नहीं जानता हूँ, थोड़ा मैं जानता हूँ। और अगला प्रश्न, немножко социального характера. Вы в первой части подчеркнули важность вина и соблюдение монашеских обетов. И, в общем-то, в последнее время лично я наблюдала несколько случаев, когда люди, в частности, нарушали обет безбрачия, то есть они продолжали носить монашеское облачение, будучи женатыми. И, соответственно, в этой связи вопрос, каковы экономические последствия и как обществу реагировать на подобную ситуацию. Your Holiness, during the first session you were talking about Vinaya. जैसे कि आपने विनय के बारे में बात की, और खासकर जो वेस्टर्न कम्युनिटी हैं, कुछ भिक्षु लोग अपना चीवर उतार देते हैं, तो इस प्रकार जो चीवर उतार देते हैं, ये क्यों होता है? तो समाज को ऐसे व्यक्तियों के प्रति क्या व्यवहार करना चाहिए? भगवान बुद्ध ने जो श्रामणेर और भिक्षु बनने के तो भगवान बुद्ध ने ऐसा भी कहा, अगर सील का पालन नहीं कर सकते हो तो उनको जो आपने उपसंपदा इत्यादि ली उसको छोड़ देना चाहिए। पहले आप श्रामणेर बने, फिर उसके बाद भिक्षु का संभाल लें। अगर इनको आप नहीं पाल नहीं कर पाते, इनको तो वापस दे देना चाहिए। तो भगवान बुद्ध ने कहा कि तो भगवान बुद्ध ने भी इनके जो संघ थे उनके में अलग अलग विवाद दिए। तो जैसे 24 घंटे के लिए उन जो संभाल उनका पालन करना, या फिर और लंबे समय के लिए करना, तो भगवान बुद्ध ने उसी अनुसार बताएं जिसके के लोग जिसका पालन कर सकें, तो उन्हीं के अनुसार क्रम को बताया हुआ है। तो अगर संभव हो सके थे तो जब भी जब किसी को भिक्षु बनाया जाए, तो उस समय प्रश्न पूछना चाहिए कि आप इसका पालन कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो पहले या बिना बताए उनको, या उनके क्या क्या हानियां हैं, किस प्रकार से आपका जो भिक्षु है या फिर श्रावण आपका ख़त्म हो जाएगा, उसको जानने के लिए उसको बताना चाहिए, उनकी विधियाँ बताना चाहिए। तो भगवान बुद्ध ने यह भी कहा, अगर आपसे कोई निवेदन करता है कि धर्म उपदेश दीजिए, तो धर्म उपदेश देना चाहिए। अपने मन से धर्म उपदेश देने के लिए कभी नहीं जाना चाहिए, क्योंकि लोगों की सोच विचार के अनुसार, किस प्रकार के लोगों की सोच है, क्या वो चाहता है, उसी प्रकार से धर्म उपदेश देना चाहिए। जिसको कोई धर्म पसंद ना हो, उसी को कोई धर्म अगर उपदेश दें तो भी फायदा नहीं हो सकता। Sorry, I just would like to add, I did not translate you the other part, which is. तो इसमें और भी पार्ट छूट गया था, तो वो भी मैं बताना चाहूँगा। अगर किसी कोई अपने सील को तोड़ता है, अगर कोई अपने सील को तोड़ देता और फिर भी भिक्षु के कपड़े पहने रहता है, तो क्या वो ठीक है कि नहीं? तो ये गलत बात है। इसका मतलब है दूसरों को बेवकूफ़ बनाना है, जैसे लगता है कि मां भिक्षु है लेकिन वो वास्तव में भिक्षु नहीं है, बनते नहीं है, तो ये दूसरे लोगों को पागल बनाने जैसा है।
तो भगवान बुद्ध ने जो वस्त्र दिए हैं, जो चीवर दिए हैं, उसका पालन करना चाहिए। तो एक रिम्पोचे थे, वो उनके मृत्यु होने के बाद उनके जो अटेंडेंट थे तो उन्होंने बाल बड़े कर लिए, बाल लंबे कर लिए। तो फिर मैंने उनसे कहा कि अब तुम काफ़ी काफ़ी स्मार्ट दिख रहे हो, काफ़ी सुंदर दिख रहे हो, ऐसा मैंने मजाक में उनसे कहा। तो उनसे तो उन्होंने कहा कि भिक्षु बनना। तो उन्होंने कहा भिक्षु बनना आसान नहीं होता है, तो भिक्षु बनना जो हमारे शील है उनका पालन करना पड़ता है, एहतियात करना पड़ता है, इसलिए मैंने उसको छोड़ दिया और अब आराम से बाल बड़े रखा करके या कपड़े पहन करके मैं रहता हूँ। तो इस प्रकार से अगर संभव न हो सके तो उसको नहीं करना चाहिए। तो लोग बाग बहुत सारे कहते हैं कि तंत्र की अच्छी तरह से न समझ करके शादी कर लेना, शराब पीना इत्यादि बुरे कर्म जो करते हैं ये गलत बात है। ये ना समझ की वजह से करते हैं। ऐसी बात नहीं कि तंत्र में ऐसी बातें कही गई कि आप शादी करना चाहिए, शराब पीना चाहिए, ऐसा नहीं कहा गया, लेकिन उसका अर्थ को न समझ पाते हैं और इस प्रकार के व्यवहार करने लगते हैं। तो बहुत सारे तिब्बती में ऐसे गुरु हुए हैं जो कि अपने ऐसे भिक्षु बनकर के तंत्र का अभ्यास किया, लेकिन आजकल उसमें बहुत सारे परिवर्तन कर लिए हैं या परिवर्तन हो गए, जिससे कि जो शासन है उसमें नुकसान हो सकता है, जो हमारे जो शासन है बुद्ध शासन उसमें नुकसान हो सकता है, इसके लिए हमें सावधानी बरतनी चाहिए। तो रशिया और कामाख्या में जो मीट की दुकानें या व्यवसाय है वो काफ़ी बढ़ रहा है। जो रशिया के किसान लोग जो बौद्ध लोग हैं उनको क्या करना चाहिए, या कुछ पूजा पाठ इत्यादि करना चाहिए। तो ये अगर पूजा पाठ इत्यादि करें तो हमारे कर्मों पर क्या प्रभाव पड़ता है। Shall do if they grow livestock for and then they kill these animals, you know, to make food. So, and if they are Buddhists, does it affect kind of their karma and what maybe special rituals they can do and what can they do as Buddhists? Because this occupation is just gives them money and. तो कह रहे हैं कि जानवरों के पालन पोषण करना फिर हत्या करना उनको पैसा देता है, उसको जीविका चलती है उससे, कैसे तो ये किस प्रकार से करना चाहिए। तो जैसे किसान के यहाँ बात है तो ये मुश्किल चीज़ है, क्योंकि किसान भी समाज के एक भाग हैं। जैसे कि उत्तरी तिब्बत का देखें तो वहाँ पर ज़्यादातर अपने वो लोग जानवरों के मीट या दूध उस पर निर्भर रहते हैं। अगर पूर्ण रूप से परिवर्तन कर दिया जाए तो पूरा जीवन उनका बदल जाएगा, और परिवर्तन होने की वजह से और वहाँ पर एक तो वातावरण ऐसा परिवर्तन है, ना तो वहाँ सब्जी उत्पन्न होगी ना कुछ होगी, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा मुश्किल हो सकता है। क्योंकि तिब्बती लोग जो हैं हजारों वर्ष पूर्व से बुद्धिस्ट रहे हैं, लेकिन एक तरह से हमें जो
लेकिन ये वास्तविकता है, वास्तविकता है, मुश्किल है, तो ये ऐसा नहीं है कि ये मुश्किल नहीं हो। कुछ क्षेत्रों के लोग ऐसे हैं, जो कुछ क्षेत्रों के लोग ऐसे हैं जिन्होंने कि मीट खाना या जानवर का काटना बंद कर दिया है, और उन्होंने सारे जानवरों को बेच दिया, और वहाँ की जो समुदाय है वो भी नष्ट हो गया, क्योंकि वो लोग अपना जीवन यापन नहीं कर सकते हैं। तो इस प्रकार की जो घटनाएं हैं, एक तरफ से देखा जाए तो सत्य भी, एक तरफ से देखें तो नुकसान भी हैं। तो हम आखिर क्या कर सकते हैं? जैसे कि बड़े बड़े खेती, जैसे सूअर का प्रजनन जहाँ किया जाता है, मुर्गा पालन इत्यादि होता है, जहाँ से तिब्बती कम्युनिटी लोग जहाँ पर हैं, वो वहाँ पर उन्होंने कभी कोई भी ऐसा कैंप नहीं है जहाँ पर कोई मुर्गा पालन करता हो या सूअर पालन करता हो, ऐसा कुछ नहीं है। पहले कुछ लोग पालन करते थे, फिर उसके बाद मैंने अनुरोध उनसे किया तो मैंने उनसे कहा कि अगर कोई चीज़ ऐसी हैं जिनकी बहुत बहुत ज़रूरत है, जो परम आवश्यक है, तो उनके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ, लेकिन मुर्गी पालन या सूअर पालन बहुत ज़्यादा आवश्यक नहीं है, तो मैंने अनुरोध किया इनको बंद करिए। तो किसी भी जो भी तिब्बती सेटलमेंट है, तो कहीं पर भी आप देख सकते हैं, ना तो मुर्गी पालन होगा, ना तो सूअर पालन होगा, चाहे वहाँ पर उसी प्रकार से चाहे मुर्गी पालन हो, चाहे बकरी पालन हो, या चाहे मछली पालन हो, इत्यादि सारी की सारी चीज़ों को मना किया या और किसी प्रकार का पालन नहीं करते हैं। और सारे के सारे हमारे जो बौद्ध मठ हैं, जो किचन है जहाँ पर भोजन बनता है, तो वहाँ सिर्फ शाकाहारी भोजन बनता है, लेकिन कुछ व्यक्तिगत रूप से कुछ खाना चाहते हैं तो आप खाइए, आपकी इच्छा है। तो मोनेस्ट्री के आसपास कुछ छोटे छोटे रेस्टोरेंट होते हैं जो टिबेटन मोमो बेचते हैं, वहाँ मीट वाले मोमो बेचते हैं। तो जो आसपास के जो रेस्टोरेंट लोग हैं, उनको काफ़ी फ़ायदा होता है, क्योंकि वो किचन में, तो हमारी जो कॉमन किचन है उसमें मीट नहीं बनती है, लेकिन आसपास देखा जाए तो मीट खाने को मिल सकता है, उनका व्यवसाय भी अच्छा चलता है। तो मैं हमेशा को कहता हूँ कि संभव हो सके तो वहाँ पर मीट खाने से रोकना चाहिए, प्रयास करना चाहिए। और जहाँ तक तिब्बती क्षेत्रों में देखा जाए, जहाँ पर गांव के लोग हैं जो भेड़ बकरी का पालन करते हैं, तो उन लोगों को जानवरों को मारना पड़ता है। जब वो लोग हत्या करते हैं तो पूरे परिवार का मित्र परिवार के लोग ओम मणि पद्मे हुम मंत्र का जाप करते हैं, और अगर मोमबत्ती वगैरह भी जलाते हैं, जिससे कि वो हत्या के समय जब हत्या होती है, तो उस समय अपने आप में पश्चाताप कर सकें कि दूसरे के जो पाप है उसका पाप देशना कर सकें, और ऐसा मान सकें कि मैंने हत्या की है। तो इसी प्रकार से आप लोगों को भी कुछ मंत्र जाप करना चाहिए। तो ल्हासा में, तिब्बत के ल्हासा में कुछ मुसलमान समुदाय लोग हैं, और कुछ बौद्ध जो कम्युनिटी है, समुदाय, उसमें भी कुछ हत्याएं करते हैं। तो जो ब्लेस्ड जो जो आशीर्वाद के रूप में एक गोली जो होती हैं, वो उनके जानवरों को खिला देते हैं या खुद खाते हैं। तो इस प्रकार के कुछ काम किए जा सकते हैं, कुछ प्रयास किए जा सकते हैं। अभी अंतिम प्रश्न होगा। There are many religions in the world. Do you know which one has? दुनिया में बहुत सारे धर्म हैं, तो उन सभी धर्मों में से सबसे ज़्यादा किसके अनुयायी ज़्यादा हैं? सबसे बड़ा धर्म कौन सा है? सबसे
तो कहने के क्रिश्चियन धर्म है जिसमें के करोड़ों के संख्या में, उसके बाद मुसलमान धर्म आता है उसमें बहुत सारे करोड़ों की संख्या में अनुयायी हैं, फिर उसके बाद हिंदू धर्म आते हैं 6-7, फिर उसके बाद बौद्ध धर्म। तो हिंदुओं का और बौद्ध धर्म की जो संख्या लगभग लगभग समान जैसी होती है। जो जोरोज़्म धर्म है जो या पारसी है तो बहुत छोटे बहुत उनकी संख्या कम है, लगभग 1 लाख से भी कम है। तो सबसे पहले वो लोग ईरान में काफ़ी संख्या में थे, तो पहले वहाँ पर बहुत सारे लोग होते थे, लेकिन आज के समय में देखा जाए तो उनकी संख्या बहुत कम है, लगभग 1 लाख से भी कम रह गई है। तो धन्यवाद। अब यहाँ से बोधचर्या अवतार का पाठ होगा। इस प्रकार आलस्य आदि विपक्ष का परित्याग करके उत्साह के साथ किसी भी प्रकार के क्लेश द्वेष के बस न जाने का दृढ़ संकल्प और साहस होना चाहिए। तो पहले जो हमारी जो बाधा है वो जो आलस्य है उसको किस प्रकार से रोकना चाहिए, उसके बाद तो इस प्रकार से हमारे 4 प्रकार के साहस या बल होने चाहिए। तो उनको प्रसन्नता तथा त्याग बल के साथ साथ स्मृति से युक्त अभीष्ट फल प्राप्त के लिए वीर उत्पाद करने से निमित्त प्रयत्न करना चाहिए। जैसे कि बाहरी शत्रु पर विजय पाने हेतु सर्वप्रथम युद्ध करने की हिम्मत होनी चाहिए। छंद बल उत्पन्न का बड़ा न्याय होता है, स्वयं और अपने पराये के अपने में दोषों का नाश का मुझे नाश करना और एक एक दोष के नाश के लिए असंख्य कल्प लग जा सकते हैं, परंतु मुझ में उस साहस का अंश मात्र भी देखने को नहीं मिलता है। अंततः जन्म जन्म संसार में भटक कर दुखी होना स्वाभाविक है। अगर ऐसा सोचें कि अभी तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, बुद्धत्व को प्राप्त नहीं कर सकता हूँ, लेकिन फिर भी प्रयास करना चाहिए, बार बार प्रयास करते रहने चाहिए। इसी प्रकार हमें और अपने दूसरों के अनेक गुण भी उपार्जित करने हैं और एक एक गुण प्राप्त करने के लिए अपार कल्पता अभ्यास कर पड़ना पड़ सकता है, परंतु हमने उन गुणों का एक अंश तक प्राप्त नहीं किया है। अतः संयोग से प्राप्त इस दुर्लभ मनुष्य जीवन को व्यर्थ प्रतीत करना बहुत विचित्र बात है। मैंने न भगवान बुद्ध की पूजा की, न संघ के सत्कार की, न धर्म का अभ्यास, न दरिद्रों का मनोरथ सफल किया, भयभीत प्राणियों को न अभयदान दिया और न दुखियों को सुख शांति दी है। तो फिर मेरे जन्म का माँ के गर्भ में दुख पीड़ा उत्पन्न करने के अतिरिक्त और कोई प्रयोजन नहीं होगा। जैसा कि कहा गया कि पूर्व जन्म में कैसा कर्म है ये आज के जीवन में देख सकते हैं, वैसे धर्म के अभ्यास के प्रति उत्साह और प्रसन्नता के अभाव के कारण चट्टान को पहाड़ कर चढ़ने के समान कठिनाई होता है।
पाप का फल दुख और पुण्य का फल सुख है। अतः पाप से हर प्रकार का शरीर और मन संबंधी क्लेश या दुख प्राप्त होता है। इच्छा के अनुकूल पुण्य करने पर जन्म जन्मांतर में जहाँ पुण्य करेंगे फल आरोग्य दीर्घाय आदि गुणों से पूजित होंगे, क्योंकि हम सभी लोग जानते हैं कि सभी को सुख की प्राप्ति करना चाहते हैं और सभी कोई भी ऐसा नहीं है दुख की प्राप्ति करना चाहता हो, दुख प्राप्त करना चाहता हो। वो ज़्यादातर हमारे जो दुख हैं, जो सुख हैं या दुख हैं, शरीर को देख करके प्राप्त करना चाहते हैं। लेकिन दोनों को देखें तो सुख, शरीर के सुख और मन के सुख दो प्रकार के सुख होते हैं, तो उन दोनों में से जो मन का सुख है उसको प्राप्त करने की कोशिश करनी चाहिए। क्योंकि मनुष्य हैं तो मनुष्य में ज़्यादा सोच विचार करने की क्षमता होती है, सोच विचार के साथ साथ बहुत सारे गलत विचार उत्पन्न होना शुरू हो जाते हैं और दुखी होते हैं। तो ये जानना चाहिए कि हमारा जो मन है वो मन को कौन दुखी करता है, तो मन को सुख प्राप्ति कराने के लिए प्रयास करते रहना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए और मन को बस में करने का उपाय करना चाहिए कि हमारे मन, अगर हमारे मन के मन में सुख की प्राप्ति होती है, मन शांति रहता है, तसल्ली में रहता है, तो हमारा शरीर भी अच्छा रहेगा और जो हम चाहते हैं वो कर सकते हैं। इस इच्छा के अनुकूल पुण्य करने पर जन्म जन्मांतर में जहाँ भी जाएं वहाँ उस पुण्य कर्म के फल आरोग्य दीर्घाय आदि गुणों से पूजित होंगे। पाप कर्म करके सुख सुविधा की इच्छा करने पर भी जन्म जन्मांतर में पाप का फल बहुत अधिक मात्रा में दुख रूप में भोगना पड़ेगा। जहाँ पुण्य की बात की जाए तो पुण्य का अर्थ है कि दूसरों के हित के लिए जो भी कार्य किए जाएं, और उस समय अपने अपने मन में प्रसन्नता हो। तो अगर दूसरों के करते समय अपने आप को खुशी मिले तो उसे पुण्य कहा जा सकता है। अगर कोई भी काम करें, अगर दूसरे सत्तों को अगर दुख मिले दूसरों को परेशानी हो, तो ये पाप कर्म होते हैं। तो जहाँ तक पुण्य और पाप की बात की जाए, कोई वो नित्य नहीं है, ऐसा नहीं कि वो नित्य हो। तो एक ही बिंदु पर या एक ही विषय पर या एक ही व्यक्ति पर हम पुण्यकर्म भी कर सकते हैं या पुण्यकर्म भी कर सकते हैं, पाप कर्म भी कर सकते हैं। काम करने का तरीका एक जैसा हो सकता है। अगर वही काम करें जिससे एक दूसरे को दुख प्राप्ति हो तो ये पाप होगा, और उसी काम से ऐसा करें जिससे एक दूसरे को सुख की प्राप्ति हो तो पुण्य का कर्म होगा। अगर दूसरे जगह जो हम काम करते हैं, अपनी चर्या करते हैं, उससे किसी को फायदा हो रहा है तो ये पुण्य है। अगर वही काम कर रहे हैं तो दूसरे को अगर हानि हो रही है तो वो पाप होता है, क्योंकि ये हम एक दूसरे पर निर्भर होकर के एक दूसरे को देखकर के काम करते हैं। उदाहरण के रूप में अगर समझें, जो नहीं है उसको माने अगर जो चीज़ नहीं है उसको हम कहें और जो है उसको न कहें तो ये झूठ हो सकता है। अगर वही बात को जीवन को दूसरे को पाप से बचाने के लिए, दूसरे की हत्या से बचाने के लिए, उसी समय अगर अच्छे विचार से, अच्छे मन से और उस समय अगर कोई दूसरों को बुरे कर्मों से बचाने के लिए अगर हम थोड़ा झूठ बोल दें तो कोई इसमें बुराई नहीं होती, झूठ नहीं माना जाता, क्योंकि उस समय आपकी जो झूठ है वो झूठ दूसरों को हित पहुंचाने के लिए कही गई, आपका उद्देश्य दूसरों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए ये झूठ बोली गई है। तो इसलिए अहिंसा और हिंसा इन दोनों को अंतर करना चाहिए। हिंसा का अगर काम किया जाए तब भी कार्य किया जाता है, और अहिंसा का काम किया तब भी कार्य किया जाता है। तो कार्य करते समय हमारे शरीर, मन और वचन जो तीनों के द्वारा कार्य होते हैं, उनके समय हमारा मोटिवेशन या प्रेरणा किस प्रकार से हो, ये बात जानने की आवश्यकता होती है। दूसरों को बेवकूफ़ बनाना, पागल बनाना, अपने हित साधना,
और इस प्रकार का हमारा उद्देश्य अगर हो दूसरों को सामने अपने आप को सही सिद्ध करने के लिए अगर गलत सोच विचार रखेंगे, दूसरों को बेवकूफ़ बनाएंगे या दूसरों से फ़ायदा लेने के लिए अगर कर्म करेंगे तो एक प्रकार की ये भी हिंसा होती है। तो इस प्रकार से के जो कर्म हैं उनको रोकना चाहिए। इस प्रकार के जो कार्य हमारे प्रेरणा पर निर्भर करते हैं। तो इसमें पुण्य कर्म और पाप कर्म के बारे में बता रहे हैं। तो पुण्यों से माँ के गर्भ जैसे तंग और दुर्गंधपूर्ण स्थान छोड़कर अत्यंत विशाल सुगंधित कलमों गर्भ में रहकर माँ के आहार से नहीं बुद्ध वचनों के विहार से प्रकाशमान शरीर वृद्धि को पाकर अमिताभ जैसे बुद्धों के किरणों से खिलने वाले कमल से जन्म लेकर भगवान के सामने सत्य प्रकट होता है। इसके विपरीत पाप कर्म से अत्यंत तपी धरती वाले नरक में जन्म होता है। यहाँ यमदूत उस जीव की खाल उतारते हैं, पिघलाए हुए तांबे शरीर पर डालते हैं, जलती हुई तलवारें और वृक्षियों के प्रभाव से मांस से सैकड़ों टुकड़े होकर इधर उधर बिखर जाते हैं। इसलिए यदि सुख के अभिलाषी हैं तो पुण्य कर्म के प्रति उत्साह और प्रसन्नता होनी चाहिए और आदर के साथ साथ अभ्यास होना चाहिए। जैसे वज्रध्वज सूत्र में वर्णित विधि के अनुसार पुण्य कर्म का आरंभ करके मानपूर्वक स्त्री भाव से संयमित रहना चाहिए। इसलिए प्रयास करना चाहिए। आत्मविश्वास उत्पन्न करने की आवश्यकता है। किसी कार्य को आरंभ करने से पहले अपनी मन क्षमता की दृष्टि में रखकर सफलता पाई जा सकती है या नहीं इसकी परीक्षा कर निर्णय लेना चाहिए। तो गर्व को उत्पन्न करने का मतलब ये नहीं घमंड को पैदा करना, यहाँ पर है कि हमारे जो किस एक से उत्सुकता को पैदा करना चाहिए। यदि सफलता नहीं मिलने वाली है तो आरंभ करने के अधूरा छोड़ने से आरंभ ही न करना अच्छा है। कोई कार्य आरंभ करके फिर अधूरा छोड़ने से अन्य जन्मों में भी वह अभ्यास बना रहता है, जैसे पाप संचय होता है और पाप का फल दुख भोगना पड़ता है। तो जो कर्म है वो कर्म का घमंड किस प्रकार से होता है? तो जिस प्रकार के मैं कर सकता हूँ, अगर कोई मिलता है, कोई मदद करने वाला अगर व्यक्ति है तो काम करते हैं, अगर अकेले हो जाए तो काम नहीं करते हैं। तो इस प्रकार के काम को नहीं करना चाहिए कि कोई साथी मिले तभी करें, अगर साथी न मिले तब भी करना चाहिए। स्वयं से अपनी पूरी हिम्मत से पूरी ताकत से प्रयास करना चाहिए, खुद हिम्मत करनी चाहिए। इससे पहले कहीं कहा जाता है कि मान अपने विश्वास जन्य उत्साह उत्पन्न करना चाहिए। संसारिक प्राणी क्लेश बस अपना कल्याण भी नहीं कर सकते। मैं एक मायानी साधक हूँ, इसलिए मुझे क्लेशों को अपने बस में करके प्राण मात्र को पार करना, ऐसा सोचना क्लेश मात्र है। अगर क्लेश से युक्त जो अभिमान है उसको नहीं करना चाहिए। मैंने प्राण मात्र के उपहार की प्रतिज्ञा की है, फिर अनेक प्राणी कठिन श्रम करते तो मैं कैसे आलस्यपूर्ण बैठ सकता हूँ? मृतक सांप पर कौवा भी गरुड़ की तरह जुट जाता है। वैसे हमारे बहुत विनम्र होने पर बहुत छोटी आपत्तियों के हानि पहुँच सकती है। अतः हमें शक्तिमान होना चाहिए, शक्तिप्रद होनी चाहिए। हमें जो भी काम हो हमेशा हिम्मत से करना चाहिए, हिम्मत नहीं हारनी चाहिए कि मैं जीत सकता हूँ या उसको कर सकता हूँ, ऐसा करना चाहिए। कि मन को हताश नहीं होना चाहिए, क्योंकि हिम्मत हार कर बिना प्रयास किए कोई भी व्यक्ति दुख और कठिनाई से मुक्त नहीं हो सकता। इसलिए दृढ़ संकल्प के साथ अन्य किसी भी सहायता के लिए बिना आपत्तियों पर विजय पाना होगा। यदि हम आपत्ति से पराजित हो गए तो हमारे त्रिलोक विजय का लक्ष्य उपास का विषय होगा। बुद्ध चित्त की उत्पत्ति करके स्वयं अपने को जिन साकी सिंह भगवान बुद्ध का सुपुत्र समझते हुए इस प्रकार का मान होना चाहिए कि मैं हरेक क्लेश दोष से पराजित करूँगा और कोई भी दोष मुझको बस में नहीं कर सकेगा, इस प्रकार की सोच होनी चाहिए। तो जो हमारा क्लेश है, क्लेश होते समय एक अभिमान उत्पन्न हो जाता है, उसको
नष्ट करना करूँगा और हमेशा कभी भी इस प्रकार का जो मान है, अभिमान है, घमंड है, इसको कभी भी उत्पन्न नहीं करूँगा, ऐसे सोचने चाहिए। परंतु ऐसा मान उत्पन्न करके समय क्लेश पूर्ण अहंकार नहीं होना चाहिए। वो साधक साधक अहंकार दोष से पराजित होता है, क्लेश मान वाला नहीं है, क्यों क्लेश जो घमंड वाले कभी क्लेश द्वेष जैसे सत्व से पराजित नहीं होते। प्रत्यजन्य क्लेश दोष अहंकार होने से अनेक दुख भोगना पड़ेगा, क्योंकि ऐसी भावना भाव जो मान है, घमंड है, भावना से दुर्गत में पतन होगा और यदि मानव जन्म मिले भी तो सुख सुविधा से वंचित रहेंगे। जो क्लेश वाला जो अहंकार होता है, जो घमंड होता है, उस समय मैं कर सकता हूँ काम, जो भी बहुत सारा काम कर सकता हूँ, ऐसा सोच होना चाहिए। लेकिन उस समय अगर घमंड उत्पन्न हो जाए कि मेरे अलावा और कुछ नहीं कर सकता है, तो ये क्लेश मात्र होगा। घमंड कभी उत्पन्न नहीं करना चाहिए, हिम्मत तो होनी चाहिए, हिम्मत से काम करना चाहिए, लेकिन घमंड कभी नहीं करना चाहिए। तो अपने आप को नीचा रखते हुए दूसरों को मौका देना चाहिए। वास्तव में जो प्रत्यय दोष अहंकार पर विजय पाने के लिए मान रखता है, वही क्लेश मान वाला और दोष अहंकार पर विजय पाने वाला वीर पुरुष भी है। ऐसे क्लेश मान से बहुत शक्तिशाली अहंकार को भी कष्ट नष्ट करके संपूर्ण जगत के अभीष्ट फल मोक्ष और मुद्दत को उत्पन्न कर सकता है। इसलिए क्लेश के बीच रहते समय उसे हजारों उपायों से दृढ़ होना चाहिए। जैसे लोमड़ी आदि जानवर सिंह पर आक्रमण नहीं कर सकते, वैसे ही क्लेश मास से सहस्त्र तृप्त होकर क्लेश समूह के दुर्जय होना चाहिए। जैसे हम बाहरी हान से अपनी आँख की रक्षा करते हैं, वैसे ही किसी भी प्रकार की विपत्ति के समय चित्त क्लेश दोष के आक्रमण से रक्षा करनी चाहिए। जो चार प्रकार के मार हैं, चार प्रकार के मारों का मतलब ये नहीं है कि कोई बहुत बड़ी कोई शक्ति हो, तो उसको यहाँ समझना चाहिए। जो हमारे एक तो मार क्लेश मार है, तो क्लेश मार, दूसरा हमारे स्कंद है, उसके स्कंद के रूप में मार होता है जो कि हमें बुद्धत्व को प्राप्त करने के लिए, अभ्यास करने के लिए रोकता है। जैसे हम बाहरी हान से अपनी आँख की रक्षा करते हैं, वैसे ही किसी प्रकार के विपत्ति के समय चित्त के क्लेश दोष के आक्रमण से रक्षा करना चाहिए। अब इस अभ्यास में निरंतर प्रसन्नपूर्वक बिना किसी तृप्ति का अनुभव किए लगा रहना चाहिए। जैसे बच्चे खेल के सुख में खोए रहते हैं, तो यहाँ पर श्लोक शून्यता के साथ में रख करके इसी व्याख्या की जा रही है। अगर कोई अनुभव न हो और फिर बिना अनुभव के ही अहंकार उत्पन्न करते रहें तो ठीक नहीं होता है। जो अज्ञान, जहाँ पर हमारा क्लेश उत्पन्न हुआ हो जाए, तो उस समय क्लेश उत्पन्न किया क्यों हुआ, उसके बारे में सोचना चाहिए। अगर आप उसके बारे में परीक्षण करेंगे, जांच पड़ताल करेंगे, तो उसके अर्थ को समझ सकते हैं। हम साधारण लोग अपनी सुख सुविधा के लिए अनेक कार्य करते हैं, परंतु उन कार्यों को सुख प्राप्त को भी हो सकता और नहीं भी, वह अनिश्चित है। फिर भी हम प्रयत्न करते हैं, उन बोधचर्या अभ्यास के कार्य को सुखद फल मिलना निश्चित है, क्योंकि सांसारिक काम भोग के छुरे की धार पर लगी मधु के समान होते हुए भी हमें भोगों से तृप्त नहीं होने देता, तो फिर कौन उस अपार सुखमय और निर्माण पुण्य से तृप्त हो सकता है। हमें बोधचित्त उत्पत्ति के सभी लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए अभ्यास कर्म में जुटने में हमेशा निरंतर कोशिश करते रहना चाहिए।
इसे निरंतर पहले तो हिम्मत उत्पन्न करना चाहिए और अभ्यास करना चाहिए। उसी प्रकार से जैसे दोपहर का तापा और प्यासा हाथी तालों में डुबकी लगाने के लिए उत्सुक होता है, उसी प्रकार से हमें भी अपने पुण्यों में लगाने के लिए प्रयास करते रहना चाहिए। फिर उसके बाद कि यहाँ से किस प्रकार से त्यागा जा सकता है, त्याग बल का वर्णन यहाँ से होता है। निरंतर ऐसा अभ्यास करते समय शारीरिक असमर्थ के कार्य जारी रखना असंभव होने पर भी भविष्य में उस पुण्य कार्य को सफलता के साथ करने हेतु कुछ समय के लिए छोड़ देना उचित होता है। किसी कार्य के संपन्न होने पर दूसरा कार्य आरंभ करने के लिए संपन्न कार्य को छोड़ना चाहिए। अगर हमारा शरीर का शक्ति कम हो भी जाए तो अगली बार के लिए अच्छे तरह से काम करने के लिए थोड़ा सा हमें अपने शरीर के आराम दे देना चाहिए, आराम कर लेना चाहिए। इसलिए हमें जो स्मृति तो संप्रजन रचरण का अभ्यास करना चाहिए। उदाहरण के रूप में जैसे एक अनुभवी तथा कुशल योद्धा शत्रुओं से अस्त्र के बचते हुए भी अपने हथियार का प्रयोग करता है, उसी प्रकार बोध सत्व क्लेशों को निराकरण के लिए अभ्यास करते समय भी सावधानी बरतनी चाहिए। तो जब भी हमारे अंदर आलस्य उत्पन्न हो तो उस समय आलस्य का विपरीत जो हो उसको उपयोग करना चाहिए। जब युद्ध में लड़ते लड़ते कोई तलवार गिरने पर भय के कारण तुरंत उसे उठा लेता है, उसी प्रकार अभ्यास करते समय मन भटकने पर नरक के भयंकर दुखों का स्मरण करते हुए तुरंत छूटी हुई स्मृति को तलवार उठा लेनी चाहिए। यहाँ यह प्रश्न हो सकता है कि स्मृति में खून का इतना ज़्यादा खतरा क्यों है। तो कहते हैं कि जैसे खून के माध्यम से विष सारे शरीर में फैल जाता है, वैसे ही क्लेश दोषों द्वारा अवसर पाकर उसके चित्त में फैलकर हमें बस में करने का भय है। जैसे कि एक पेपर में कागज पर जिस प्रकार से धीरे धीरे एक बूंद अगर एक किनारे पर रख दिया जाए तो पूरे कागज पर फैल जाती है, उसी प्रकार से इसीलिए अपने जो हमारी चेतना और स्मृतिवान रहकर दोष को दूर रखने की कोशिश करनी चाहिए। जैसे किसी व्यक्ति को मुंह तक तेल से भरा पात्र हाथ में देकर कोई तलवार लिए पुरुष यह कहे कि यदि एक भी बूंद गिरेगी तो मौत होगी, तो ऐसे डर वाला व्यक्ति ऐसी सावधानी से उस तेल के पात्र रक्षा में तत्पर रहता है। तो मान लीजिए किसी व्यक्ति से अगर तुमने थोड़ी भी गलती की तुम्हें मौत के घाट उतार दिया जाएगा, तो वो कभी गलती नहीं करता, तो अपने मन को एक जगह एकत्र रखता है। इसी प्रकार अभ्यास के समय नींद प्रमाद आलस्य आदि आने पर तुरंत प्रतिकार करना चाहिए। जैसे किसी गोद में सांप को आ जाने पर झटपट उठ जाना चाहिए। अनंत काल के लिए एक पाप का अनुसरण करके पछताते हुए उस समय तक सोच विचार करना चाहिए। स्मृत का अभ्यास करते हुए उचित वातावरण के लिए गुरुजनों का दर्शन करके शिक्षा प्राप्त करना चाहिए। सूत्र पाठ जैसे उचित कर्म करना चाहिए। किसी प्रकार के पुण्य कर्म को सफलतापूर्वक करने की शक्ति की काम के में अप्रमाद की अनेक बातों को स्मरण करने के कार्य प्रति उत्सुकता और प्रश्न साथ तत्पर होना चाहिए। संक्षेप में वीर अभ्यास के हमारे चित्त की प्रवृत्ति ऐसी होनी चाहिए जैसी वायु में आने वाले से कपास रुई ढूंढने लगती है, अर्थात चित्त पुण्य कर्म इच्छा के बस में और हर समय तत्पर होना चाहिए। तो इस प्रकार के जो अभ्यास हैं लंबे समय तक करते रहना चाहिए। और
하여 담천데 돈이 당황이 없자스 아 지들로니 저도 원의 신비 원주가 대신 저의 원주데 대단한 주거요 더 준주거요 저는 저번에 저거 줄이다 마시오 베리 파르메타 나막 September 7에 यहां समाप्त होता अब यहाँ जो वीर पारमिता नामक सप्तम परिच्छेद वो समाप्त होता है। इसके बाद हमारे जो ध्यान पारमिता का अष्टम परिच्छेद शुरू होता होगा। वीर परिच्छेद धर्म अभ्यास के प्रति छंद उत्साह और प्रयत्न आदि की जो शिक्षा मिलती है उसके सही ज्ञान के साथ ध्यान पारमिता अभ्यास होना चाहिए। ऐसे परमात्म सत्य बोध चित्त और ध्यान पारमिता या ध्यान का अभ्यास करने के लिए वीर और धैर्य पारमिता शांति पारमिता आवश्यक होती है। इसलिए अब इसके बाद ध्यान पारमिता अभ्यास शुरू होता है। ऐसे वीर का उत्साह बढ़ाकर मन को समाधि में स्थापित करना चाहिए। जो समाधि की बात होती है, समाधि जो 51 प्रकार के चेतसिक हैं, जिसमें 5 प्रकार के अलग अलग भागों में बांटा जाता है, उसमें से एक प्रकार की समाधि भी होती है। जो समाधि की जो बात की जाए वो हम सभी में देखने को मिलती है, हम सब में होती है। सबसे पहले हमारे जो चित्त है वो किसी चीज पर या किसी वस्तु पर लगाया जाता है और वहाँ पर कुछ देर पर रुक सके या एक जगह पर लगा सकें, उसे हम लोग ज़्यादातर समाधि कहते हैं। और जो समत की जहाँ तक समत की बात कही जाए तो समत का अर्थ यह होता है कि हमारा चित्त एक जगह पर लंबे समय तक रुक सके। तो इसको बार बार बढ़ाने के लिए, इसका अभ्यास बढ़ाने के लिए प्रज्ञा का उपयोग किया जाता है, प्रज्ञा का अध्ययन किया जाता है। तो समाधि की जहाँ तक बात की जाए वो हिंदू धर्म हो या कोई बौद्ध हो या बौद्ध हो, दोनों में देखने को मिलती है। आजकल भी देखे जाएं तो हिमालय पर्वत इत्यादि में बैठने वाले जो योगी लोग हैं, मुनि लोग हैं, वो भी ध्यान या समाधि का अभ्यास करते हैं। जो ऊंचे पर्वत हैं जहाँ पर काफ़ी बर्फ इत्यादि रहती है, वहाँ पर भी बहुत सारे साधक लोग होते हैं, योगी ऋषि मुनि लोग हैं। महाकुंभ मेला हुआ था जो इलाहाबाद में, वहाँ पर मैं गया। तो वहाँ पर जो हिंदू धर्म के साधक लोग हैं, बड़े बड़े जो ऋषि मुनि लोग, वो वहाँ पर मिले। तो उनके वो किस प्रकार से अभ्यास करते हैं, तो इसके बारे में मैंने उनसे पूछा। तो जहाँ तक समाधि की बात की जाए या फिर समत की बात की जाए, तो लगभग एक जैसा अभ्यास होता है। तो जहाँ तक निरात्म की बात की जाए, पुरुष पुद्गल निरात्म की बात के अनुसार समाधि का अभ्यास करने की बात की जाए, तो बौद्ध धर्म के अतिरिक्त दूसरे धर्मों में देखने को नहीं मिलती है। तो जहाँ तक लोक की बात की जाए, अपर लोक और निम्न लोक, तो अपर लोकों में दुख कम होने होते हैं और निम्न लोक में दुख जाते हैं, ज़्यादा होते हैं। तो उस अनुसार भी उन पर समाधि लगाई जाती है, समाधि के दौरान उसको समझा जा सकता है। जैसे उदाहरण के रूप में स्कूल का कोई छात्र हो तो कक्षा में कुछ बच्चे लोग का जो दिमाग होता काफ़ी
काफ़ी तेज दिमाग होता है और तुरंत समझ जाते हैं, और कुछ बच्चे जल्दी से समझ नहीं पाते हैं। तो इसका मतलब ये है कि उस बच्चे का जो दिमाग है, दिमाग बार बार अभ्यास करने की वजह से स्थिर हो पाता है, और धीरे धीरे अपने चित्त को एक बिंदु पर स्थापित कर लेता है। तो ये एक बिंदु पर स्थापित होने की वजह वो अभ्यास की वजह से आई है। पहले तो एक सेकंड या एक दो सेकंड होता था, एक या दो सेकंड भी नहीं रह सकता था, फिर धीरे धीरे सेकंड एक दस दस सेकंड पाँच सेकंड या फिर एक दो मिनट तक अपने मन को वहाँ पर सक्षम हो गया। फिर वो और जैसे अभ्यास बढ़ता जाता है और लंबे समय तक अपने चित्त को एक जगह पर लगा सकता है। एक मेरे मित्र हैं, अमेरिका के एक मेरे मित्र हैं, तो उन्होंने लगभग 40 वर्ष तक अभ्यास किया, और उन्होंने बताया कि एक बिंदु पर लगभग 3 घंटे तक अपने मन को रख सकते हैं, एक बिना अपने मन को भटकाए एक बिंदु पर, एक विषय पर एक समय तक 3 घंटे तक रख सकते हैं। हालांकि इस समय ध्यान लगाते समय शून्यता या जो पुद्गल निरात इत्यादि की बात नहीं होती है, लेकिन अपने मन को एक जगह एकत्रित कर सकते हैं। तो थाईलैंड में भी समाधि को किस प्रकार से करना चाहिए ये वहाँ पर देखने को मिलती है। बर्मा में भी व्यवस्था समाधि को अभ्यास करने की व्यवस्था देखने को मिलती है, और जो हमारा पुद्गल निरात्म की बात है, वो पुद्गल निरात्म का सूक्ष्म रूप है, वो पाली परंपरा इत्यादि में देखने को मिलता है। एक बिंदु पर अपने चित्त को बिना विचलित किए रखना, केवल अपने मन को वहाँ रखना ही नहीं, केवल रखना ही नहीं, अब स्वतः वो रखना शुरू हो जाए तो उसे समाधि कह सकते हैं। बिना किसी दूसरे धर्मों में जाकर के बिना भटके चित्त एक जगह पर अगर लग सके, तो उस समय जब ध्यान लगाते हैं उस समय कभी कभी हमें नींद इत्यादि भी उत्पन्न होते हैं, या अपने चित्त एकदम दब सा जाता है। अगर इस प्रकार के अपने चित्त को एकाग्र न कर सकें तो फिर और ज़्यादा आलस्य इत्यादि चीज़ें उत्पन्न हो सकती हैं। तो इसलिए ये ध्यान रखना चाहिए कि हमें कभी आलस्य इत्यादि आने की संभावना हो सकती है, उस समय हमें पूर्ण रूप से सतर्क रहना चाहिए। जब भी आप समाधि में, तो सतर्कता की बहुत ही आवश्यकता होती है। अगर आपका जिस बिंदु पर अगर मैं अपने मन को लगा रहे हो, अगर वो स्पष्ट नहीं होता है, तो इसका मतलब आपका जो मन है वो जागरूक नहीं है। तो जो समाधि है, तो समाधि में न रहने के बजाय हमारी आलस्य होता है, तो आलस्य को रखना चाहिए। तो आलस्य के भी 2-3 रूप हो सकते हैं, स्थूल आलस्य और सूक्ष्म, और उससे भी सूक्ष्म। तो उस आलस्य को समझना चाहिए। तो जो हमारे जो आलस्य है, तो जो हमारी ध्यान है, ध्यान या समाधि में आने की जो अवस्था है, उसको रोकने का या फिर उसका जो विरोधी है, एक प्रकार का आलस्य होता है जो हमारे मन को चंचल बना देता है और इधर उधर खो जाता है। और इस प्रकार के आलस्य को नष्ट करने के लिए क्या करना चाहिए, क्या प्रयास करना चाहिए? जैसे कि उदाहरण के रूप में गुस्सा, जब हम क्रोधित हों तो क्रोधित होते समय उसका विरोध रूपी ढूंढने की कोशिश करनी चाहिए। तो उससे पहले आलस्य क्यों आता है, किस वजह से आता है, उसको जानना चाहिए। और चित्त अगर उस प्रकार से
अगर बहुत ज़्यादा आलस्य में चला जाए तो इधर उधर भटक सकता है। तो जब भी हमारा मन इधर उधर विचलित हो तो अपने मन को एकाग्र करना चाहिए और कोशिश करना चाहिए कि मन इधर उधर न जा सके, चंचलता इत्यादि में न पड़ पाए। और इसीलिए अपने मन को भी एक निश्चित अवस्था बनाना चाहिए, मन को इधर बहुत ज़्यादा इधर उधर बहुत ज़्यादा नहीं जाने देना चाहिए। जैसे कि मन पे हमारे जो वातावरण उसका भी बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। अगर हम कोई ऊंचे स्थान पर हों तो वहाँ पर भी मन पर बहुत प्रभाव पड़ता है। तो उस समय हमारे जो हमारे अंदर दबाव जो मन के अंदर दबाव होता है वो भी बढ़ जाता है, या जो निचले स्थान इत्यादि होते हैं उसमें घट जाता है। ऐसी बातें कभी इस प्रकार का प्रभाव हमारे मन पर भी पड़ता है। तो खासकर हमारे चित्त को किस प्रकार से बस में किया जाए इनको बारे में जानने की कोशिश करना चाहिए। तो अगर रोज़ अगर उसका अभ्यास करेंगे तो हमारे मन एकत्र हो सकता है और धीरे धीरे मन में एक प्रकार की उत्सुकता पैदा होगी और ध्यान लगाने की या समाधि लगाने की उत्सुकता पैदा होगी। तो इस प्रकार से हमें अभ्यास करना चाहिए, प्रयास करने चाहिए। तो जहाँ पर भी हम अपने मन को लगा रहे हैं तो उस विषय के बारे में कोई गलती नहीं होती। जहाँ तक हमारे गलती या फिर मन न लगना तो हमारे मन के ऊपर निर्भर करता है। तो विषय में अगर कोई गलती हो या विषय की कमी हो तो ऐसा संभव नहीं हो सकता। तो जहाँ तक विषय तो बहुत कुछ हो सकता है, चाहे अपने मन को भी विषय बनाया जा सकता है, अपने शरीर के किसी भी अंग को विषय बनाया जा सकता है। क्योंकि जो जहाँ तक समाधि है, समाधि हमारे चित्त के द्वारा सिद्ध की जा सकती है, ना कि हमारे जो आलय हैं या हमारे शरीर है उसके द्वारा समाधि नहीं की जा सकती है। तो जो पहले इस ध्यान इत्यादि लगाने में जो पहले सीढ़ी में पहले चरण में हों तो उन लोगों को अपने प्रयास करना चाहिए कि अपने मन को एक जगह पर, अपने चित्त को एक जगह पर श्वास इत्यादि को देखने की कोशिश करना चाहिए। और खासकर जो समाधि तो ऐसा प्रयास करना चाहिए कि जो भी हम अभ्यास कर चुके हैं तो पुनः तुरंत उस पर लग जाए। जैसे उदाहरण के रूप में अगर भगवान बुद्ध की मूर्ति पर आपने मन लगाया है तो जब तक आप ध्यान लगाए हैं तो जैसे ही आप दूसरी बार में या कभी दोबारा देखें तो तुरंत उससे उत्पन्न हो जाए। तो इस प्रकार की उनकी एक परछाई या उनकी एक छाप आपके मन में छुटी हुई है, उस प्रकार की छाप बन जानी चाहिए। तो अगर वो तुरंत प्रभावशाली रूप से वो दिखाई देना शुरू हो जाए या आपका मन एकत्र होना शुरू हो जाए, एकाग्रता हो जाए, तो फिर ये एक प्रकार की समाधि को प्राप्त कर रहे हैं, एक उसका पहचान होता है। तो अगर तंत्र के अनुसार अभ्यास करते हैं तो शरीर को ऐसा माना जाता है कि ये देवता के रूप में शरीर है और उस हिसाब से हमारे समाधि वज्र समाधि इत्यादि को प्राप्त करने की विधि होती हैं। तो अलग अलग विधियाँ अलग अलग तरीके से होती हैं। और जहाँ तक समाधि की बात की जाए तो उसके लिए बहुत सारे विषय या बहुत सारे बिंदु हो सकते हैं जिन पर आप समाधि लगा सकते हैं।
तो जो भी आपका विषय हो, ध्यान लगाने का जो भी विषय हो, तो उसमें उस समय स्मृति में रहने की आवश्यकता ज़्यादा होती है, कि जब तक आप स्मृति में नहीं होंगे तो ध्यान नहीं लग सकता है। और उसके अतिरिक्त हमारे जो चित्त के नौ स्थान होते हैं, तो उन्हें के साथ उन्हें उन नौ स्थानों जो क्रम बताए गए हैं उन्हें के अनुसार अभ्यास करने चाहिए। फिर धीरे धीरे हमारे शरीर और मन का जो दो शरीर और मन की जो शांति होती है, तो खासकर हमारे मन की शांति को प्राप्त करने चाहिए। और उसके अतः जो धातु जो काम लोक है और रूप लोक या रूप लोक है, तो उसमें जो हमारे समाधि के क्रम होते हैं, तो अलग अलग क्रमों के हिसाब से बांटा गया है, और ये एक तरह का समाधि को प्राप्त करने की व्यवस्था है। तो और इस समय खासकर बोधचित्त को प्रमुखता दी गई है। इस प्रकार के समाधि अभ्यास को उचित वातावरण के लिए शरीर और चित्त दोनों को प्रपंच से मुक्त होना चाहिए, जिसके लिए सब प्रकार के मनोरंजन और सांसारिक जो संबंध हैं उनको छोड़ देना चाहिए। तो जो यहाँ पर जो सांसारिक संबंधों को परित्याग कर देना चाहिए, यहाँ पर कहने का मतलब जो मनोरंजन की चीज़ें हैं इत्यादि में पड़े और ध्यान साधना करना चाहें तो वो नहीं संभव नहीं हो सकता, उसको छोड़ना चाहिए। जैसे अपने घर परिवार तथा निकट संबंधियों के प्रति राग या स्नेह या दूसरों से लाभ सत्कार की तसना के कारण प्रपंच होता है और उसका परित्याग हो नहीं पाता, अतः विद्वानों के इन कारणों का ज्ञान होना चाहिए और उन्हें हर बंध से रोकना चाहिए। समाज से युक्त विपसना के द्वारा तीनों श्लोकों क्लेशों को समूल नष्ट किया जा सकता है। अगर हम समाधि का अभ्यास करते हैं तो उसका प्रमुख उद्देश्य यही होता है कि हम किस प्रकार से बुद्धत्व को प्राप्त कर सकें। और जो हमारी जो लोक की रति है, जो लोक में बार बार आ रहे हैं, उससे कैसे मुक्त हो सकें, इसका अभ्यास किया जा सके। जैसे कि निम्न भूमियों के हैं और उच्च भूमियों के हैं, इस प्रकार के लोग जो हमारे जो क्लेश हैं उनको कैसे नष्ट किया जा सकता है। क्लेशों को बिना पुद्गल निरात्म को समझे क्लेश को समूल नष्ट नहीं किया जा सकता। थोड़ा बहुत अगर नष्ट तो किया जा सकता है, लेकिन समूल नष्ट नहीं किया जा सकता है। और ज़्यादातर जो आशक्ति है वो स्वार्थी भावना के वजह से उत्पन्न होती है, और जो चीज़ें जो अशुद्ध चीज़ें उनको हम शुद्ध देखते हैं। सत्यों के प्रति राग होना भी अनुचित है, क्योंकि राग करने वाले स्वयं भी अनित्य और राग उत्पन्न का लक्ष्य भी अनित्य है। ऐसे किसी के प्रति आशक्त होने पर तत्व ज्ञान में बाधा आ जाती है, तृष्णा तथा राग के कारण संसार के विरक्त नहीं हो पाती है। इस प्रकार के काम करने वालों या वैसे कामों में आसक्त व्यक्तियों के जीवन व्यर्थ में बीतेगा। वृथक जनों के साथ रहकर धर्म अभ्यास होना कठिन होता है, क्योंकि उन्हें के आचरण के अनुसार करने से दुर्गत प्राप्त होता है। तो यहाँ पृथक जन का अर्थ होता है जो कि जैसे ये कहावत है, उपकार की बातें कड़ी होती हैं, वैसे ही पृथक जन कल्याण की बातें करने से पृथक नहीं होते हैं। यही नहीं, हमको भी उपकार के कार्य छोड़ने के मजबूर होने पड़ते हैं। पृथक जन के चरित्र के अन्य दोष भी इस प्रकार हैं, जैसे कि अपने से उत्कृष्ट लाभ सत्कार या सम्मान वालों से ईर्ष्या सम्मान प्रश्न वालों में कलह और हीन लोगों से दमन करना। तो इसलिए उन्हें कहा जाता है एकांत में बैठना चाहिए। अतः एक समाज के लिए अन्य पृथक जन की संगत से एक दूसरे को हित नहीं हो सकता, न वह हमारा कल्याण करते हैं न ही उन पर हित कर सकते हैं। यदि हमारा मन जिस प्रकार
जिस प्रकार भोरे भोरे फूलों से मधु लेते हैं पर फूलों को रंग रूप से आकर्षक नहीं होते, उसी प्रकार ब्रह्मचर्या का अभ्यास करने वालों को भी पृथक जनों को साधक धर्म प्रयोजन तथा अपने को तो कल्याण मात्र का संबंध रखना चाहिए। यदि हमारा मन मय तर्क देता है कि हमें पृथक जनों से निकट रहकर सकर ही अनेक लाभ सत्कार मिलेगा तो बहुत लोग मित्र बनकर स्नेह देंगे। अज्ञान बस जिस पर मोहित होकर राग होता है उन्हीं से हम अल्पकालिक सुख का सहस गुना दुख मिलने के भविष्य रहता है। जीवन काल में जितना भी लाभ सत्कार नाम यश और स्थित प्राप्ति के साथ सभी निरर्थक हैं, क्योंकि मृत्यु के समय सबको छोड़कर जाना चाहिए। यहाँ एक बहुत सरल और महत्वपूर्ण शिक्षा दी गई कि हमें अपने सामने स्थित होने पर प्रसन्न होना चाहिए, जबकि पीठ पीछे अनेक हमारी निंदा करते हैं। प्राणी नामक अधिनिमुख होते हैं और भी अनेक कार्य जिनके हम सभी प्राणी संतोष नहीं कर सकते हैं। पृथक जन दूसरों के अधिक स्वार्थ से धोते बिना प्रसन्न नहीं होते, जबकि ऐसा हमने भी हमसे भी ही हो पाना संभव है। ध्यान अभ्यास के इच्छुक साधक का ऐसे अनेकांत स्थान पर अभ्यास करते समय शिक्षा पात्र कमल आदि खाने पाने का न्यूनतम सामग्री को किसी के काम न आने वाले चीवर पहने और अपने पास कुछ भी न चुराएं और न लूटें। इसलिए नित्यता की भावना दूर करते हेतु शमशान में जाकर दूसरों की गली सड़ी लाशों पुरानी हड्डियों को देखकर कभी न कभी मेरा शरीर इस तरह इस तरह से होगा ऐसा सोचना चाहिए। जैसे जब मरते हैं तो उस समय हमें जो हमारी शरीर स्मृति है या फिर काय स्मृति उसके बारे में या फिर चित्त स्मृति, तो इन ये जो हमारे चार प्रकार की स्मृतियाँ उनके बारे में सोचना चाहिए। जैसे शरीर स्मृति के बारे में जब सोचेंगे तो आप जानेंगे कि हमारा शरीर किस प्रकार से गंदगियों से भरा है। एक बार थाईलैंड में जब मैं वहाँ गया तो वहाँ पर भगवान जो गेट था उसके गेट पर एक तो वहाँ पर गेट पर मैंने देखा कि एक जो व्यक्ति मर गए थे, तो जब मर जाने के बाद उनकी जो मर जाने के बाद जो शरीर था वो उसके वहाँ पर फोटो लगे हुए थे। और फिर जो मृत्यु होने के बाद शरीर जो फूल जाता है और फूल जाने के बाद जो शरीर की स्थिति बन जाती है किस प्रकार गंदगी रूप में दिखता है इस प्रकार का वहाँ फोटो इत्यार रखे थे। तो ये इसलिए फोटो रखे गए कि ये जो हमारा शरीर है वो इस प्रकार से शरीर की हकीकत ऐसी होती है, इसको जानने के लिए ये इस प्रकार के फोटो रखे गए। और उसके अतिरिक्त हमारी जो वेदना स्मृति है तो जो हमारा चित्त है वो भी तीन भागों में तीन कायों के रूप में तीन समयों के रूप में भेद किया जा सकता है। फिर उसके बाद धर्म स्मृति, तो इस प्रकार चार प्रकार की स्मृतियों में अलग अलग चीज़ें वो बहुत ही महत्वपूर्ण होती हैं। जब जन्म से साथ उत्पन्न हुए शरीर में मांस हड्डी पृथक हो जाते हैं तो मांस सड़ने गलने से लुप्त हो जाता है और हड्डियां भी धीरे धीरे मिट्टी में बन जाती हैं। जीवन काल में जहाँ स्वयं देख सुनकर कुछ उपाय कर सकते हैं तो ऐसे समय मित्र बंधु हमारी सहायता कर सकते हैं, हमें मदद मिल सकती है, परंतु जन्म और मृत समय ऐसा संभव नहीं है। जैसे राही रात भर या कुछ दिन के लिए जहाँ बसेरा लेगा वहाँ उसका न उस घर में हमेशा रहने का प्रयोजन बनेगा और न ही कोई विशेष राग रहेगा। जैसे जब हम मर जाते हैं तो लोग कंधे पर टांग करके ले जाते हैं, तो इससे पूर्व मरने से पूर्व हमें जानना चाहिए कि किस प्रकार से हमें ध्यान साधना करना है, ये जानना चाहिए। जब मरने का समय नज़दीक आए उस समय शोक में डूबे रहने से कुछ होने नहीं हो सकता है।
शोक में डूबे हुए मित्र बंधुओं के बीच मृतक बनकर चार पुरुषों के कंधे पर उठाए जाने का समय आने से पहले ही हमें वन में जाकर धर्म अभ्यास करना चाहिए। जान राग के विषय मित्र बंधुओं ने द्वेष के विषय शत्रु ऐसे सुनसान स्थान पर रहते किसी को अपने जीवन मरने की कोई खबर नहीं है और न ही मृत्यु के समय कोई रोने पीटने वाला है। ऐसे बात मृत्यु होते समय अपने आसपास न कोई शोक में रोने चिल्लाने वाला होगा और न ही हानि करने वाला होगा। अतः एक साधक को जहाँ सरलता से जीवन जीविका उपलब्ध हो सके उस रमणीय शांत सभी वहाँ पर रहना चाहिए। राग द्वेष आदि सभी चिंताओं मुक्त अपने चित्त का एकाग्र भावना समत प्राप्त कर विपश्यना द्वारा तत्व ज्ञान से क्लेश दमन के लिए प्रयत्न करना चाहिए। तो इसलिए हमारे अपने शरीर को चलाने के लिए अर्थात जो पांच इंद्रियां हैं इनके जो भोग हैं जो हमारे रूप गंध रस इत्यादि की जो बुराइयां हैं इनके बारे में सोचना चाहिए। नाम यश तथा जीविका साधन जैसे काम के कारण श्लोक में मतभेद लड़ाई झगड़ा और मारपीट जैसा अनर्थ प्रलोभन पाप में कारण नरक आदि में रहते हैं। इसके बाद विवाह आदि संबंध पाने के लिए पहले दूत दूतियों के द्वारा अनेक बार प्रार्थना करनी पड़ती है। ऐसे पाने के प्रयत्न के बीच पाप तथा अपमान की चिंता नहीं करते, अनेक प्रकार का भय सामना करते हैं और धन दौलत भी नष्ट होता है, परंतु अपने के पाने का प्रयोजन मात्र उतना ही, उसके साथ काम बस आलिंगन का सुख होगा। जो मोह पहले प्रेम से यत्न के साथ उठाने पर भी लाज से नीचे झुककर घूंघट में छिपा रहता था, अब तुम उस घूंघट को उठाकर देखने के लिए लालायत होते थे। आज तक उस मोह के आचरण को गीदों ने खींचकर उठा लिया और उस चेहरा स्पष्ट रूप तुम्हारे सामने ही दूर क्यों भागते हो। दूसरों की निगाहों से ही बचाकर सिर्फ शरीर की रक्षा करते थे, आज वह शरीर गीदों द्वारा खाया जा रहा है। हे ईर्ष्यालु, अब इसकी रक्षा क्यों नहीं करते? वह शरीर जिसके तुम सुंदर समझते हो मात्र मांस का पुंज और उस समय पर गीत तथा अन्य जानवरों को भोजन बनने वाला, इसलिए दूसरों को भोजन की माला चंद्र और आभूषणों से पूजा करना व्यर्थ है। शमशान में पड़े निश्चल कंकाल को देखकर जब तक तुम डरते हो तो उस कंकाल और मांस तथा चर्म के आवरण के लिए हिलते डुलते जिंदा लाश का सामना शरीर पर करना चाहिए। काम से मोहित लोग इस मृद और पवित्र रूई को इसके रत कर्म से सहभागी नहीं बनते, ऐसा कर उनका कुलपित होते हैं। यदि इस अपवित्र पदार्थ में प्रेम नहीं करते तो वास्तव में नसों से बनी हड्डियों से पिंजर पर मांस को कीचड़ से लिपे गए इस शरीर को गोद में लेकर आलिंगन क्यों करते हो? हमारे अपने ही शरीर में पर्याप्त अशुचि उसी से संतुष्ट होना चाहिए, फिर एक दूसरी अशुच पदार्थ को क्यों प्राप्त करते हो? यदि मलमूत्र से नहीं मर्द परंतु मांस से प्रेम है तो क्यों इसके देखने या छूने से सुख मिलता है ऐसा समझते हो? उस अचेतन लाश को मांस को क्यों नहीं चाहते? उसका शरीर नहीं अपे तो चित्त इष्ट है तो उसे मुझे प्रेम करता है ऐसा समर्थना इतर संगत नहीं है। संक्षेप में दूसरों शरीर के अपेत होने की जानकारी न होना कोई आश्चर्य नहीं है, बल्कि स्वयं को मलमय होने तो हुए अनुच्छेद न जानना ही बहुत आश्चर्य की बात है। उन मलमय पदार्थों पर ऐसा नहीं परंतु उनके रंग रूप पर राग उत्पन्न होना भी अनुचित है। मलमूत्र से दूषित मिट्टी तक जब छूना नहीं चाहते फिर यह कैसी इच्छा हो कि हम मलमूत्र से सोत वो शरीर को छूना चाहते हैं? यदि अशुद्ध से प्रेम नहीं तो दूसरों के शरीर में आलिंगन की इच्छा छोड़नी चाहिए, क्योंकि शरीर अपित्त क्षेत्र माँ के गर्भ से होकर मलमय बीज खून तथा शुक्र से उत्पन्न होता है। अशुद्ध द्रव से उत्पन्न बहुत छोटे छोटे कीड़े मकूड़े भारी पदार्थ मलमय समझा जाता है। अब भी यदि विश्वास नहीं होता तो शमशान में जाकर वहाँ बड़ी लाशों को बराबर देखना चिंतन करना चाहिए। तो जो जिस पर हम आसक्ति पैदा करते हैं तो उनको देखना चाहिए, जैसे कि खाल उधेड़ कर खोलने पर जो इतना भयानक लगता है, यह जानते हुए भी उस पर प्रेम कैसे हो सकता है? सुगंध के कारण शरीर से प्रेम करना भी उचित नहीं, क्योंकि यह सुगंध चंदन याद की है उस शरीर का नहीं, फिर दूसरों गंध से उस शरीर प्रेम कैसे? उस शरीर से अनेक प्रकार की दुर्गंधी निकलती है, स्वभाव से दुर्गंधित शरीर से प्रेम न होना अच्छा है, परंतु व्यर्थ में ही सांसारिक दृष्टि वाले सुगंध लगाते हैं। यह सुगंध चंदन आदि द्रव्यों का गुण और शरीर से ऐसा सुगंध वाला कोई भी पदार्थ नहीं निकलता। बिना किसी कृत्रिम सजावट के स्वतः इस शरीर का आकार बड़ा भयानक है।
जब शमशान में हड्डियों देखकर घृणा होती है तो चलते फिरते ऐसे कंकालों से भरे ग्राम रूपी शमशान में मन कैसे लग सकता है। फिर स्त्री या पुरुष सरलता से प्राप्त नहीं होते, हर तरह से महंगे पड़ते हैं। एक दूसरे को पाने के लिए हर तरह का कष्ट लेना पड़ता है और यहाँ तक कि नरक की पीड़ा भोगनी पड़ती है। बचपन में धन नहीं कमा पाते हैं, धन कमाने व्यतीत हो जाते हैं, काम वो का समय नहीं मिलता। इतने में जब बुढ़ापा आ जाता है तो काम वो से क्या लेना देना। कोई अपनी सुख सुविधा की इच्छा से मोहित होकर दूसरों काम करता है, जैसे कि मजदूरी करने वाला, वह अपने को बेचने के समान है, क्योंकि जब तक मजदूरी नहीं मिलती तब दूसरे के बस में है। काम इच्छा से अभिभूत मूर्ख लोग जीविका के लिए जान जोखिम में डालकर युद्ध करने जाते हैं और किसी के दास बनते हैं। काम बस कोई अपने शरीर को काट कर, कोई सूली पर चढ़ाकर, कोई वर्छियों से छेद कर, कोई जलाकर मारे जाते हैं, आत्महत्या करते हैं। धन दौलत से विभिन्न प्रकार के अनेक अनर्थ का तो जहाँ तक वस्तुओं की बात आ जाए, भौतिक वस्तुओं की, तो जब भौतिक वस्तुएं अगर बहुत ज़्यादा मिल जाए तो उनकी रक्षा करने में बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। अगर बहुत ज़्यादा धन भी हो जाए तो धन को बचाने के लिए या फिर छुपाने के लिए भी मेहनत करनी पड़ती है और इधर उधर छुपते फिरते हैं। धनार्जन के दुख हैं, फिर उस धन की रक्षा की चिंता है, अंत में नष्ट होने का दुख होता है। और जो धन की चिंता में डूबा उसे सांसारिक दुख से मुक्त होने पर कोई अवसर नहीं होता। कभी कभी डर होता है कि कहीं मेरे धन को कोई चुरा न ले जाए। कमियों के इस प्रकार अनेक अनर्थ को न दुख मिलते हैं, परंतु इस दुख का अवसर बहुत कम है। राजा के वैभव जैसे भौतिक लाभ को नश्वर हैं, वे निकृत और उसके लिए पाप संचय से नरक में पतन भी होता है। ऐसे अनर्थ और अल्प महत्व वाले प्रयोजन के लिए पुण्य प्रसन्न वे काम ही करता है। केवल नरक दुखों में समर्थ से ही जान सकते हैं कि शस्त्र विस्त्र अग्नि प्रपात शत्रु आदि कोई भी सांसारिक भय काम तुलना नहीं कर सकते हैं। ये सब इतनी दुख पीड़ा नहीं दे सकता। इसलिए कामों में विमुख होकर बाहरी कलह राग द्वेष आदि आंतरिक क्लेश रहित शांत एवं विक्रांत विवेक उत्पन्न करके ध्यान अभ्यास करना चाहिए। इस प्रकार के खाली पुराने घर, वृक्ष तल या गुफाओं से अनासक्त भाव से परिस्थित और रक्षण की वजह से मुक्त होकर यथेष्ट समय तक सत्य मित्र अपने पराय संबंध से परे और धर्म पर अभ्यास के लिए हर तरह की सुविधा, ऐसे एकांत के अनेक गुणों से प्रसन्न होकर वितरों के समान और बुद्ध चित्त के लिए समाधि का अभ्यास करना चाहिए। तो यहाँ पर समाधि नामक परिच्छेद है, तो उसकी विशेषता के बारे में कहा गया कि किस प्रकार से एकांत में जाकर अभ्यास किया जा सकता है और बुद्ध चित्त उत्पन्न किया जा सकता है और अपने मन को किस प्रकार से बस में किया जा सके। और मन को अगर एकत्र करना है तो अपने बुद्ध का संचय, बुद्ध चित्त का उत्पाद करना चाहिए। तो कल का जो अभिषेक अवस्था है इसका संबंध है, जो कि प्रधान चित्त होगा उसका इसके साथ में संबंध है, तो कल भी इसका पाठ होगा। तो आज यहाँ पर इसका समापन होता है। कल अभिषेक होगा, कल जो अवलोकितेश्वर करुणा के सागर उनका अभिषेक होगा, और जो देवता हैं वो अवलोकितेश्वर होंगे, और जो सिद्ध करने, जो जहाँ तक सिद्ध होने की बात है उनको किस प्रकार से उनको अपनाया जाए, तो वो
तो सबसे पहले जहाँ तक इस अभिषेक की शुरुआत की अगर बात की जाए तो डुबचेन जो सिद्ध मिटर जो की थे वहाँ से इसकी शुरुआत हुई है। तो वो तिब्बत तो वो काफ़ी प्रसिद्ध या विद्वान रहे। तब खरवांग और तब तक गए थे तो शायद उन लोगों ने भी उनसे मिट्टा जोशी जैसे प्राप्त किया और शुरुआत मिट्टा ग्याछा जी से वहाँ से प्रारंभ होता है। और उनकी जो उन्होंने खुद जो अवलोकितेश्वर को अवलोकितेश्वर को एक इष्ट देव के रूप में मानते हुए उसका अभिषेक प्राप्त किया और खुद सब सर्वज्ञता को प्राप्त किया था। मैंने ठेजान रिम्पोचे से मैंने इसका अभिषेक प्राप्त किया और ठेजान रिम्पोचे ने टाटा रिम्पोचे से प्राप्त किया था और टाटा रिम्पोचे ने ग्याचोर जी से ये प्राप्त किया था। तो कल ये इसका अभिषेक होगा। ओके, आज के लिए प्रवचन नहीं होता। गुड नाइट। आज आप लोग जाएंगे तो बोध चित्त के बारे में जितना हो सके उतना प्रयास करना चाहिए, उतना ध्यान देना चाहिए, शून्यता का ध्यान देना चाहिए। क्योंकि शून्यता का जहाँ तक ध्यान है, अगर बिना इसको जाने अगर बोध चित्त उत्पन्न करने की कोशिश करें या प्रयास करें तो ये संभव नहीं हो सकता है। अगर आपके मन में थोड़ा शून्यता इत्यादि का थोड़ा सा उसका रस होगा तो समझने में आसानी होगी। और उसके जिनका हम अभिषेक प्राप्त करने जा रहे हैं तो उसे ज़्यादा समझ में आएगी कि जो जिस देवता को हम मान रहे हैं, जिस जो सामने गुरु बैठे हुए, तो वो किस प्रकार से उनका हमारा और उनका संबंध ये शून्यता के रूप में परिवर्तित हुआ है इनके जानना चाहिए। तो जो हमारा जो चित्त है तो चित्त का रूप चित्त जो हमारा चित्त है वो इष्ट देव के रूप में परिवर्तित किस प्रकार से होता है ये जानना चाहिए। इसलिए हमारे जो शून्यता का सिद्धांत है वो भी हमारे गेय आवरण को किस प्रकार से नष्ट करता है। और बोधचित्त और शून्यता का सिद्धांत है उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग उसके बारे में सोचें। और यहाँ पर प्रोग्राम आज का प्रवचन यहाँ समाप्त होता है। कल मिलते हैं।